जाओ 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 जाओ, उसको खाओ, चना का दाल। लो, चने का दाल खाओ मिट्टू। लो, देखो देखो।
भड़कू को लाओ, भड़कू को। मिठू, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ।
दौड़ो दौड़ो दौड़ो, आ जाओ। मेढक बना है मेढक। इधर आओ इधर आओ इधर आओ, आ जाओ। इधर आओ मिठू। उसको कुछ खिला रहा है वो। अरे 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 उसका पूंछ पकड़ के खींच रहा है। युद्ध हो गया यहाँ पे। लड़ाई नहीं, क्यों लड़ाई कर रहा है? दौड़ के वहाँ चला गया। लड़ाई भी करता है और भाग भी जाता है लास्ट में सबसे पहले, है ना मिठू? तुमसे लड़ाई करता है मिठू। रुको पिटाई करेंगे उसका ना, पीटेंगे उसको ना। हाँ वो गंदा मिठू है ना, गंदा मिठू है ना, बदमाशी करता है ना। हाँ हाँ ये बोल रहा है बदमाशी करता है। क्या हुआ मिठू? मिठू क्या हुआ मिठू?
खाएंगे, इन लोगों को खिलाना पड़ेगा।
हालचाल है मिठू? क्या हालचाल है मिठू? नहीं बोलना है मिठू? सबसे लास्ट में बैठा है, एकदम किनारे जबरदस्त पकड़ के फूल को। मिठू मिठू क्या हुआ? मैं तुम्हें क्या कर रही हूँ? मैं तो कुछ कर नहीं रही। हाँ? खाओ। बहुत नाटक करता है मिठू, रो रहा है ये। क्या हुआ? पूरा कतर कतर के गिरा देता है। क्या हुआ? पूरा तो काट काट के गिरा दिए हो मिठू।